एक ऐसा दिन जिसका इंतजार हर बच्चा करता है। उस मंथ के आते ही उल्टी गिनती शुरू हो जाती और फाइनली उस दिन के आते ही आपको बिल्कुल राजाओं जैसा ट्रीटमेंट मिलता। घर पे सब आपसे प्यार से पेश आते, इवन आपके जानी दुश्मन आपके भाई बहन भी। उस दिन इस बात का डर नहीं होता कि कुछ गलती करने पे आपकी कपड़ों की तरह धुलाई होगी। इनफैक्ट मम्मी तो आपका फेवरेट खाना बनाती है टिफिन के लिए। स्कूल उस दिन जेल नहीं लगता। सारे बच्चे आपके लिए गाना गाते और आप उन्हें टॉफीज बांटते। शाम को आस पड़ोस के बच्चों के साथ आप सेलिब्रेट करते और ऐसे बीतता था बर्थडे का दिन। बाय द वे, मेरा बर्थडे जुलाई